Accomplished actor and model, Ali Fazal joined hands with Smile Train to create awareness and support for children born with clefts across the country. The actor inaugurated Smile Train, SRCC Cleft Project, spent time with cleft patients and encouraged them to pursue their dreams at the Narayana, SRCC Children's Hospital in Mumbai on Tuesday. In India, over 35,000 children are born with cleft lips and palates every year. Children born with clefts have difficulty eating, breathing and speaking and often live a life of isolation. A cleft surgery that can take as little as 45 minutes can change that by giving the child an opportunity to go to school and grow up to be a contributing member of society. 3 नंबर्स मुझे अभी तक याद है जब मैंने पहली दफ़ा स्माइल ट्रेन के बारे में सुना था वो था 35, 19 और 45। 35,000 बच्चों को ये होता है एनुअली इंडिया में। 19,000 रुपए सिर्फ उसकी सर्जरी है और 45 मिनट की सर्जरी है उसका ड्यूरेशन। एंड द बेस्ट पार्ट अबाउट स्माइल ट्रेन इज कि ये पैसे हम बच्चों से नहीं मांग रहे, ये फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा है। लेकिन ये है कि एक आई थिंक सारी जनता से एक दरख्वास्त है कि दे कम फॉरवर्ड और हमें सपोर्ट करें इस पे। आई होप कि ये अवेयरनेस जो है हम लोग फैला सकें। विलेजेस में जाके लोगों को ये एजुकेट करना पड़ेगा कि ये पॉसिबल है, लोगों को पता नहीं और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नॉट जस्ट अबाउट क्लेफ्ट, अबाउट मेनी अदर प्रॉब्लम्स। एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट स्माइल ट्रेन इज टेकिंग फॉरवर्ड। ये दुनिया की आई एम श्योर सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है इस ऐड करना चाहूँगा कि ये सर्जरी से तो ठीक हो सकती है लेकिन इसके आगे भी कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ मेजरमेंट्स होते हैं जो आपको लेने पड़ते हैं और बहुत ज़रूरी है कि लोग इस बारे में जानें। प्लीज़ करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। देयर आर स्पीच थेरेपी इज आई थिंक वन ऑफ देम एंड समटाइम्स एक सर्जरी से ही काम नहीं होता है, पोस्ट सर्जरी भी थोड़े बहुत प्रोसीजर्स लग जाते हैं कुछ केसेस में शायद नहीं होता है, डिपेंडिंग ऑन डिफरेंट केसेस। बट आई थिंक जो हमारे जो सपोर्टिंग फैमिली है उसको बहुत यू हैव टू बी सपोर्टेड, यू हैव टू, वो आप सब के लिए एक एजुकेशन है, सिर्फ एक बच्चे के लिए। दैट्स ऑल आई वांटेड टू ऐड।